बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज लेसन नंबर 4 आज हमने स्टडी करना है। दिस इज continuation of series of lecture about firearm injuries. So this is lesson 5, and today we have to study the topics related to the terminal ballistics. टर्मिनल प्लास्टिक्स से बहुत सारे टॉपिक्स हम ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं कि किस तरह से एंट्री बोन, एग्जिट बोन और ट्रैक ऑफ द बोन आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में इंडिकेशन देता है, डायरेक्शन ऑफ फायर के बारे में। फिर उसके बाद क्या डिफरेंसेस होते हैं एंट्री बोन और एग्जिट बोन। फिर एंट्री बोन और एग्जिट बोन को देखते हुए रेंज ऑफ फायर कैसे कैलकुलेट करते हैं, ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो आज का लेक्चर मज़ीद उन क्वेश्चंस के आंसर्स है जो कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बहुत सारे क्वेश्चंस रेज किए थे कि हम फायर आर्म इंजरीज के हवाले से इन क्वेश्चंस के आंसर देंगे। तो एक दफ़ा दोबारा मैं उन क्वेश्चंस को थोड़ा सा दिखाने की कोशिश करता हूँ कि वो क्या क्या क्वेश्चंस थे जिनका हमने आंसर करना था। वो लेसन 4 के अंदर वो क्वेश्चन थे। उन क्वेश्चन को हम एक दफ़ा देख लेते हैं कि क्या क्या क्वेश्चंस थे जिनको हमने बेसिकली देखना है, आंसर करना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चंस है जो अभी आपके सामने स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहे होंगे। तो हमने क्लासिफिकेशन की थी फायर आर्म एंट्री बोन की, कितने किस्म के एंट्री बोन्स होते हैं, जिसके अंदर क्लोज रेंज, कॉन्टैक्ट शॉट्स और डिस्टेंस शॉट्स के केसेस के अंदर इन ऑल दोस केसेस व्हाट टाइप ऑफ एंट्री वुंड वुड बी, हमने इसको क्लासिफाई किया था। एंड डिस्क्राइब द कॉन्टैक्ट वुंड ऑफ द राइफल फायरआर्म, और कॉन्टैक्ट वुंड ऑफ राइफल फायरआर्म को हमने एक्सप्लेन किया था। स्टैलेट फायरआर्म वुंड क्या होता है उसको हमने एक्सप्लेन किया था, जो क्लोज कॉन्टैक्ट शॉट मेथड। और उसके बाद क्लोज रेंज राइफल फायरआर्म वुंड डिस्क्रिप्शन दी थी हमने कि किस तरह से उसको डिस्क्राइब किया जा सकता है। सिग्निफिकेंस ऑफ एग्जामिनेशन ऑफ क्लॉथ्स इन फायरआर्म वुंड, इसका रह गया था, ये आज के लेक्चर में कवर होगा कि क्या सिग्निफिकेंस होती है जो क्लॉथ्स को हम एग्जामिन करते हैं किसी भी फायर आर्म इंजरी के केस के अंदर। उसके बाद हमने डिफरेंसेस लिखने थे फायर आर्म एंट्री बोन और एग्जिट बोन के, इसको हमने टेबलेट फॉर्म में हमने कल कर लिया था। बेवेलिंग फिनोमेना को भी हमने डिस्कस कर लिया था, और आज भी बेवेलिंग फिनोमेना के बारे में कुछ थोड़ा बहुत डिस्कशन होगी। फिर उसके बाद हमने डायरेक्शन ऑफ फायर के बारे में भी लास्ट लेक्चर के अंदर थोड़ी सी इंडिकेशन ली थी, लेकिन कंप्लीट डिस्क्रिप्शन आज के लेक्चर में कि किस तरह से हम डायरेक्शन ऑफ फायर मालूम कर सकते हैं इन केस ऑफ फायर आर्म इंजरी बाय एग्जामिनिंग द एंट्री बोन, एग्जिट बोन, ट्रैक बोन। किस तरह से हम डायरेक्शन ऑफ फायर यानी कि किस डायरेक्शन से फायर हुआ था उसको मालूम कर सकते हैं। फिर एक क्वेश्चन था व्हाट इज कैविटेशन, इसके बारे में बता चुके हैं, लेकिन मजीद थोड़ा सा डिस्कशन आज होगी। फिर टेम्परेरी और परमानेंट कैविटेशन के बारे में भी हमने देखा था। फिर पर्टिकुलरली इंपॉर्टेंस ऑफ टर्मिनल प्लास्टिक्स ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड, एंड व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ शॉर्ट चार्ज रिस्पांसिबल फॉर डैमेज, ये ऑलरेडी हम देख चुके हैं, बार बार हम देख रहे हैं इसको। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से एक शॉर्ट चार्ज के जो कंपोनेंट्स है, जस्ट लाइक मैंने पहले बताया था कि गन पाउडर के इफेक्ट्स क्या होंगे, अनबर्न्ड गन पाउडर के क्या इफेक्ट होंगे, स्मोक के क्या इफेक्ट होंगे, और जो बुलेट या पैलेट्स निकलते हैं वो जाके एंट्री बोन पे किस तरह से अटैक करेगी, ग्रीस कॉलर क्या होगा, कलर ऑफ विजन क्या होगा, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं पहले से। फिर उसके बाद फ्लेम, स्मोक, अनबर्न गन पाउडर के इफेक्ट्स को तो हमने देखा था। डिफरेंसेस देखे थे कि टैटूइंग और स्टिपलिंग में क्या है, पर्टिकुलर इंपॉर्टेंस ऑफ टेल वेगेशन। ये सारे क्वेश्चंस थे जो कि हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर को ढूंढ लिया था। तो और कुछ क्वेश्चंस के आंसर अभी रहते हैं जो कि आज के लेक्चर में, जो कि फाइनल लेक्चर है फायर आर्म इंजरी का, लेसन नंबर 5 है, उसके अंदर हम इन सब को आज डिस्कस करेंगे। सो कमिंग बैक टू लेसन 5 जो कि आज हमारा स्टार्ट है, उसमें हम देखेंगे एंट्री बोन की हमने डिस्क्रिप्शन देख ली थी कि क्या क्या एंट्री बोन, कितनी टाइप्स के होते हैं एंट्री बोन्स, और रेंज के हिसाब से एंट्री बोन्स की शेप क्या होगी। फिर हमने उस रेंज के हिसाब से एंट्री बोन्स की टाइप्स भी हमें डिस्कस कर ली थी कि किस तरह से स्टैलेट शेप हो सकता है, सर्कुलर हो सकता है, राउंड हो सकता है, या फिर और शेप का एंट्री बोन होगा। फिर उसके ऊपर वो जो पाउडर चार्ज है या शॉर्ट चार्ज है, यानी शॉर्ट चार्ज को डिफरेंट इफेक्ट्स है, उनको भी हम स्टडी कर चुके थे कि टैटूइंग कब बनेगी, स्टिपलिंग कब बनेगी, ब्लैकनिंग कब होगी एंट्री बोन की, और इसी तरह से एंट्री बोन के ऊपर बाकी इफेक्ट, ग्रीस कॉलर, कॉलर ऑफ विजन कैसे आएगा। अब आज हम थोड़ा सा एग्जिट बोन को स्टडी कर लेते हैं। व्हाट इज एग्जिट बोन? Exit wound is when short charge or when a bullet strikes the body, it
travels through the body and comes out of the body. So the place from where the bullet comes out of the body is known as exit wound. उसको हम exit wound कहेंगे. अब exit wound के features entry wound के साथ हमने डिफरेंसेस की फॉर्म में, टेबलेट फॉर्म में हमने स्टडी कर लिए थे, लेकिन हम एग्जैक्टली देखेंगे कि क्या क्या फीचर हो सकते हैं एग्जिट वूंड के. तो ग्रेट कैविटेशन फ्रॉम नो एग्जिट टू अ टिपिकल एग्जिट वूंड. अब जैसे एंट्री वूंड के ऊपर कैविटेशन होती है, हाई वेलोसिटी बुलेट जब आके स्किन के साथ टच करती है, बॉडी के साथ आके स्ट्राइक करती है, तो एनर्जी डेसिपेट करती है, जिसकी वजह से कैविटेशन होती है उस जगह पे. उस गोली से ज़्यादा डायमीटर का साइज बढ़ जाता है, तो इसको हम कैविटेशन कहते हैं. तो एग्जिट वूंड के ऊपर ज़्यादा कैविटेशन होगी. ग्रेट कैविटेशन फ्रॉम नो एग्जिट टू अ टिपिकल एग्जिट वूंड और शोइंग मल्टीपल एग्जिट वूंड. ठीक है, एक एग्जिट वूंड हो सकता है, बहुत ज़्यादा एग्जिट वूंड एक सिंगल फायर के हो सकते हैं, या फिर टिपिकल एग्जिट वूंड मिल सकता है आपको. गन पाउडर इफेक्ट्स एब्सेंट. अब यहाँ पे गन पाउडर एब्सेंट होंगे इफेक्ट्स, क्योंकि सारे गन पाउडर के इफेक्ट्स जस्ट लाइक कैपिंग, स्टिपलिंग और ब्लैकनिंग ऑफ द वूंड या चारिंग ऑफ द वूंड, इंटी वूंड, वो इंटी वूंड पे आ चुके हैं सारे इफेक्ट्स उसके बुलेट के, जब वो आके बॉडी के साथ स्ट्राइक किया. तो यहाँ पे वो गन पाउडर इफेक्ट्स एब्सेंट होंगे. फिर बेवेलिंग इन स्कल, बोन्स एंड रेडिएटिंग फ्रैक्चर्स आर इम्पोर्टेंट. अब जब एग्जिट वूंड हो रहा है तो उसके बाद दोबारा बिवेलिंग फिनोमेना आ सकता है कि वो बॉडी के पार्ट्स, जस्ट लाइक अगर स्कल के ऊपर एंट्री वूंड बनाया था, वहाँ पे बिवेलिंग फिनोमेना शो किया था, अब स्कल के अंदर से ही बुलेट बाहर निकल आया, तो दोबारा फिर उसको टू टेबल्स यानी डिप्लॉइड स्कल बोन से निकलना पड़ता है, तो वहाँ पे बिवेलिंग फिनोमेना कर सकता है. तो एग्जिट वूंड में ज़्यादा कैविटेशन होगी, गन पाउडर के इफेक्ट नहीं होंगे, बिवेलिंग फिनोमेना डिफरेंटली यहाँ पे शो हो सकता है, उसको हम देखेंगे. और इसके साथ साथ फैक्टर मॉडिफाइंग द फायर आर्म वूंड कॉम्प्लेक्स. ठीक है, अब हमने देखना है कि ये तो एंट्री वूंड को भी देख लिया हमने, एग्जिट वूंड को भी देख लिया, ट्रैक ऑफ वूंड को भी हमने किसी हद तक स्टडी कर लिया. अब बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि मॉडिफाई कर सकते हैं जो नॉर्मल फाइंडिंग्स को, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किए हैं. एंट्री वूंड इस किस्म का होगा, एग्जिट वूंड इस किस्म का होगा, और ट्रैक ऑफ द वूंड इस किस्म का होगा. तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, इसको तब्दील कर सकते हैं. वो क्या क्या फैक्टर हैं? वेलोसिटी एंड साइज ऑफ बुलेट, यानी कि किस वेलोसिटी, अगर वेलोसिटी तेज होगी या कम होगी या ज़्यादा होगी या थोड़ी होगी, या साइज उसका बुलेट का कम होगा, छोटा होगा या बड़ा होगा, उससे भी इफेक्ट्स चेंज हो जाएंगे. जो नॉर्मल इफेक्ट्स हमें मिलते हैं, जो नॉर्मल हमें डायनामिक्स मिलती है, जो नॉर्मल वूंड बैलिस्टिक्स हमें मिलती है, वो चेंज हो सकती है. एरिया ऑफ स्ट्राइकिंग ऑफ द सरफेस डिफॉर्मेशन, यानी कि किस एरिया पे आके स्ट्राइक कर रही है, कितने बड़े एरिया पे अगर मल्टीपल पैलेट्स है वो आके लग रहे हैं, तो उससे भी मॉडिफिकेशन हो जाएगी. उसके बाद यॉनिंग और टम्बलिंग ऑफ द बुलेट. ये यॉनिंग और टम्बलिंग क्या है ये भी मैं आगे बताऊंगा. इनकी वजह से भी एंट्री वूंड, एग्जिट वूंड या फायर आर्म वूंड कॉम्प्लेक्स या वूंड बैलिस्टिक्स चेंज हो जाती है, डिफरेंट आ सकती है, हमें नॉर्मल से डिफरेंट मिल सकती है. फ्रेगमेंटेशन ऑफ प्रोजेक्टाइल, अगर वो टूट जाता है प्रोजेक्टाइल फायर के दौरान, उसके टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, जब वो निकलते हैं टुकड़े, तो उस वजह से भी डायनामिक्स चेंज हो जाती है, बोन की बैलिस्टिक्स चेंज हो जाती है. फ्रेगमेंटेशन ऑफ द बोन, उसको उसकी वजह से अगर बोन को आके स्ट्राइक कर रहा है और बोन पे स्ट्राइक होने के बाद वो बोन के परखचे उड़ा दिए या बोन को डिफरेंट फ्रैगमेंट्स में तोड़ दिया, तो उसकी वजह से भी चेंज. रेजिस्टेंस ऑफ द टिश्यू की रेजिस्टेंस प्रोवाइड कर रही है, इससे भी डायनामिक्स चेंज हो सकती है. एग्जिट थ्रू द स्कल के अंदर से एग्जिट हो रही है बुलेट की, तो उससे क्या हो सकता है? मल्टीपल एग्जिट पर एंट्रेंस, अगर एक एंट्री वूंड हो लेकिन मल्टीपल एग्जिट वूंड होते हैं, तो उसकी वजह से भी मॉडिफिकेशन हो सकती है फायर आर्म वूंड कॉम्प्लेक्स की. बेसिकली वूंड बैलिस्टिक्स या फायर आर्म वूंड कॉम्प्लेक्स, उसके अंदर हम एंट्री वूंड, एग्जिट वूंड, ट्रैक ऑफ वूंड या रेस्टिंग प्लेस ऑफ द बुलेट, इन सारे फैक्टर्स को हम स्टडी करेंगे. उनको जो मॉडिफाई कर सकते हैं चीज़ें, वो दोबारा बता सकता हूँ. वेलोसिटी एंड साइज ऑफ द बुलेट, एरिया ऑफ स्ट्राइकिंग सरफेस, yawing or tumbling of the bullet, fragmentation of the projectile, fragmentation of the bone, striking. उसके बाद resistance of the tissue, exit through the skull, multiple exits per entrance हो सकते हैं. So अब इन चीज़ों को देख लेते हैं कि क्या है. Basically first thing is yawing or tumbling of the bullet. Yawing or yaw mean it is the deviation between the long axis of the bullet and path of the bullet. अब long axis जो उसका बेस से नोज तक जा रहा है या बेस से टिप तक जा रहा है, तो वो उसके अराउंड मूव करना शुरू कर दे. अगर बुलेट से पहले हमने टेल वेगिंग फिनोमेना देखा था, उसमें जस्ट उसकी टेल वेग कर रही थी, ऊपर नीचे हो रही थी.
अब इसके अंदर क्या हो रहा है, नोज टू बेस, द नोज जो बेस टू नोज है या टिप ऑफ द बुलेट है और बेस ऑफ द बुलेट है वो एक दूसरे के अराउंड एक्सिस पे मूव कर रहे हैं. इट कैन बी कॉज्ड ए की होल एंट्री wound if the bullet is unstable or destabilized by contact with something. अब इस तरह से यॉर्निंग करती बुलेट जा रही है, अब किसी और चीज से लग के फिर जाके बॉडी के साथ लगेगी तो वहां पे एक डिफरेंट किस्म का एंट्री बोन बना सकती है जिसे की होल एंट्री बोन कहेंगे. लेकिन हम डेविएशन देख रहे हैं कि नॉर्मल एंट्री बोन और एग्जिट बोन के अलावा हमें क्या क्या चीजें मिल सकती हैं. यॉर्निंग ऑफ द बुलेट और टम्बलिंग ऑफ द बुलेट की वजह से की होल एंट्री बोन मिल सकता है. जैसे चाबी का सुराख होता है उस किस्म का एंट्री बोन मिल सकता है अगर ये बेस यानी साइड से आके बॉडी के अंदर एंटर होती है बुलेट. ठीक है. सो टम्बलिंग इट मीन्स एंड on and rotation of the bullet during its path. एक yawing है और एक tumbling है, दोनों को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया. So yawning और tumbling की सूरत में हमें इस किस्म का entry bone मिल सकता है. You can see entry bone in this is just like slit like entry bone और it's a keyhole entry bone. के बुलेट जो है बेस और टिप को छोड़ के साइड से आके एंटर हुई है बॉडी के अंदर. ये उसका बेस नजर आ रहा है, ये टिप नजर आ रही है. तो इस तरह से एंटर हुई है तो इस वजह से की होल और स्लिट लाइक एंट्री बोन हमें मिल गया जो कि नॉर्मल से डेविएशन है, नॉर्मल से डिफरेंट किस्म का एंट्री बोन है. सो सुइसिडल और होमिसिडल इंजरीज अब आगे हमने डिसाइड करनी है कि आगे जब हम एग्जामिनेशन कर रहे होते हैं फायर आर्म इंजरीज का तो उसमें हमें मोटिव या मैनर और ऑफ डेथ भी बताना होता है, मोड और मैनर ऑफ डेथ भी बताना होता है कि बेसिकली ये सुइसाइड था या होमिसाइड था, कि खुद को मारा गया या किसी और ने मारा है उसको या किसने फायर किया. तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए हमें कुछ चीज़ें हमारे नॉलेज में होनी चाहिए कि व्हाट इज सुइसाइडल गन शॉट इंजरी, व्हाट इज सुइसाइडल फायर आर्म इंजरी. सुइसाइडल फायर आर्म इंजरी में क्या होगा, सीन सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि साइकोलॉजिकल ऑटोप्सी करनी होगी. साइकोलॉजिकल ऑटोप्सी क्या होती है कि आपको उन फैक्टर्स को देखना होता है जो कि किसी के साइकोलॉजिकल बिहेवियर डेविएशन में आ जाते हैं कि उसका नॉर्मल से डिफरेंट किस्म की बिहेवियर कैसे था. फिर उसके बाद सीन ऑफ क्राइम कैसा था, सीन में आपको साइकोलॉजिकल एलिमेंट आपको मिलेगा. तो द सुसाइड नोट एंड साइकेट्रिक हिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट. पोजीशन ऑफ द वेपन इज वेरी इंपॉर्टेंट कि कहाँ पे पड़ा वेपन, कि वो अपने आप को मारने के लिए इस पोजीशन में अपने वेपन को रख सकता है या नहीं रख सकता. और उसके बाद वेपन को रखने के बाद उसको ऑपरेट कर सकता है या नहीं कर सकता. रेंज एंड डायरेक्शन ऑफ द फायर वो भी इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है. लोकेशन ऑफ फायर एंड नंबर ऑफ शॉट्स कि कितनी ज़्यादा फायर हुए हैं, लोकेशन क्या डिफाइन को कितने ज़्यादा वो फायर कर चुका है बिफोर कमिटिंग सुसाइड, अपने आप को मारने से पहले. एग्जामिनेशन ऑफ वेपन इज वेरी इंपॉर्टेंट. एग्जामिनेशन ऑफ विक्टिम्स हैंड एंड क्लॉथिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. एग्जामिनेशन ऑफ विक्टिम्स हैंड इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जैसे ही उसने अपने आप को सुसाइड करता है तो वहाँ पे स्पास में चला जाता है वो पार्ट ऑफ द बॉडी फॉर डेथ की वजह से पार्शियल स्टेट ऑफ कॉन्ट्रैक्शन में आ सकता है. अगर किसी ने अपने गोली को अपने सर पे रख के मारी है तो उसके हाथ क्लेंच्ड आपको मिल सकते हैं. इसी तरह से डिफरेंट किसी की सिचुएशन मिल सकते हैं क्लॉथिंग एग्जामिनेशन. सो वेरी इंपॉर्टेंट सुइसाइडल और होमिसाइडल इंजरी डिसाइड करने के लिए सीन ऑफ क्राइम उसको देखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. साइकेट्रिक नोट और सुइसाइडल नोट और साइकेट्रिक हिस्ट्री देखना बहुत इंपॉर्टेंट है. पोजीशन ऑफ वेपन, रेंज एंड डायरेक्शन ऑफ द फायर, लोकेशन ऑफ फायर एंड नंबर ऑफ शॉट्स फायर्ड और एग्जामिनेशन ऑफ वेपन, एग्जामिनेशन ऑफ विक्टिम्स हैंड एंड क्लॉथिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. ये फैक्टर्स हैं जिनको आप देख के डिसाइड कर सकते हैं कि सुइसाइड हुई है या होमिसाइड हुई है. अब एक और क्वेश्चन जो कि पिछले क्वेश्चंस में था, लास्ट लेक्चर के क्वेश्चंस में हमने पूछा था कि डायरेक्शन ऑफ फायर कैसे कैलकुलेट करते हैं. किसी भी फायर आर्म इंजरी को स्टडी कर रहे होते हैं, जब फायर आर्म वूंड कॉम्प्लेक्स को आप स्टडी कर रहे होते हैं, इन दैट केस हाउ वी कैन फाइंड द डायरेक्शन ऑफ फायर कि किस तरफ से फायर हुआ है. ये क्राइम सीन इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि डायरेक्शन ऑफ फायर मालूम की जाए डिसाइड करने के लिए कि कौन सेलियंट था, कौन विक्टिम था या बेसिकली परपेट्रेटर ऑफ क्राइम कौन था. इट कैन बी डिटरमिन्ड आउट इन द फॉलोइंग वेज. अब जिस तरह से इसको निकाला जा सकता है कि लाइन जॉइनिंग द एंट्री बोन और सेकंड चीज ट्रैक ऑफ बोन और थर्ड चीज एग्जिट बोन. कि एंट्री बोन, एग्जिट बोन और फिर उसके बाद ट्रैक जो एक डायरेक्ट लाइन से ज्वाइन किया जाता है. एग्जामिनेशन ऑफ फाइंडिंग ऑन द क्लॉथ्स, फिर उसके बाद क्लॉथ्स के ऊपर फाइंडिंग देखी जा सकती है कि कपड़ों के ऊपर किस किस्म के निशानात आए हैं.
वो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं एंट्री वोन का जो होल बना हुआ है कपड़ों के ऊपर, जो होल बना हुआ है उससे, या फिर उसके बाद कपड़ों के ऊपर गन पाउडर के इफेक्ट तो नहीं आए हुए, टैटूइंग स्टिपलिंग के इफेक्ट तो नहीं आए हुए, बर्निंग के इफेक्ट तो नहीं आए, चारिंग के इफेक्ट तो नहीं आए हुए, या फिर ब्लैकिंग तो नहीं हुई। एग्जामिनेशन ऑफ एंट्री वोन, फिर उसके बाद एग्जामिनेशन किया जाता है एंट्री वोन का, फिर एनालिसिस ऑफ द फाइंडिंग अराउंड द एंट्री वोन, एंट्री वोन के इर्द गिर्द जो फाइंडिंग्स है उनको भी देखा जाता है, फिर डिसाइड किया जाता है कि डायरेक्शन ऑफ फायर क्या थी। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि डायरेक्शन ऑफ फायर मालूम करने के लिए हमें सबसे पहले तो एक लाइन ज्वाइन करेंगे हम एग्जिट बोन, सॉरी एंट्री बोन और फिर ट्रैक को और फिर एग्जिट बोन को आपस में मिला रही होगी, वो लाइन बताएगी आपको डायरेक्शन ऑफ फायर को। इसके साथ साथ बाकी चीज़ों को भी आपने एग्जामिनेशन ऑफ फाइंडिंग ऑन द प्लॉट्स भी करनी होती है, एग्जामिनेशन ऑफ एंट्री बोन भी करनी होती है, फिर एनालिसिस ऑफ द फाइंडिंग अराउंड द एंट्री बोन, इन सारी चीज़ों को देखना होता है। तो यहाँ पे दिखाया गया है कि किस तरह से फायर जब लगता है स्किन के अंदर से, सबसे पहले अगर क्लॉथ से तो क्लॉथ को रप्चर करता है, क्लॉथ को करने के बाद फिर उसके बाद स्किन से पास थ्रू करता है, तो स्किन से पास थ्रू होने के बाद इस तरह से बॉडी का पार्ट बनता है। जो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है ये सारी आपको पहले भी दिखाई गई है कि इसमें क्या होता है, स्किन इज प्रेस्ड इनवर्ड, स्ट्रेच्ड एंड परफोरेटेड। इफ दैट partially returns original position, the entry bone is therefore smaller than the diameter of the bullet. अगर ओरिजिनल पोजीशन वापस आती है स्किन के तो थोड़ा सा कम होगा साइज उसका। इमीडिएटली अराउंड द ओपनिंग इज a rigid collar or collar of a billion। और जो वुड है, जैसी बुलेट अंदर एंटर हुई है उसके एंटर होने की वजह से कॉलर ऑफ अब्रीशन भी आपको मिल सकता है, ठीक है। तो ये ऑलरेडी बोन और प्लास्टिक्स और टर्मिनल प्लास्टिक्स हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। देख सकते हैं कि इसमें हमारे पास क्या क्या चीज़ें इफेक्ट्स मिलती हैं आपको। फ्लेम के इफेक्ट मिल सकते हैं आपको, अनबर्न गन पाउडर के इफेक्ट मिल सकते हैं, चैटिंग और चारिंग, फिर आपको कॉलर ऑफ अब्रीशन या डर्ट कॉलम भी मिल सकता है, कार्ड ऑफ विजन भी मिल सकता है। ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो दोबारा बताने का मकसद ये है कि जस्ट आगे हम जब एक्सप्लेनेशन देंगे एंट्री बोन को एग्जामिन कर रहे होंगे और एग्जिट बोन के और डायरेक्शन ऑफ फायर मालूम कर रहे होंगे, तो उस वक्त इन चीज़ों की दोबारा जरूरत पड़ेगी, इसलिए दोबारा इनको बता दिया गया है। इलस्ट्रेटिव स्केचेस शोइंग ए रिजिड कॉलर, पाउडर डिस्ट्रीब्यूशन, टैटू मार्क्स इन द परपेंडिकुलर हिट्स अबाउट। अब तक दिखाया गया है कि डिफरेंट सिचुएशन में अगर बिल्कुल परपेंडिकुलर हिट किया जाएगा तो एंट्री बोन सर्कुलर मिलेगा और उसके इर्द गिर्द ये जो फैले होंगे ये सारे क्या है, सारे उसके गन पाउडर, अनबर्न गन पाउडर के इफेक्ट्स हैं। टैटूइंग हो सकती है, स्टिपलिंग हो सकती है, कॉलर ऑफ एब्रीशन दिखाया गया है यहाँ पे। फिर उसके बाद दिखाया गया कि अगर सम डायरेक्शन से फायर हो, ठीक है ना, अगर राइट एंगल टू द बॉडी फायर नहीं हुआ है और एट सम एंगल फायर हुआ है, जस्ट लाइक बिकमिंग लेस देन द 90 एंगल, 90 के एंगल से थोड़ा सा कम होता जा रहा है, तो इस तरह से जस्ट लाइक इस डायरेक्शन से फायर हुआ है, तो इस तरह से ओब्लीक एंट्री बोन बन गया, थोड़ा सा सर्कुलर नहीं रहा, वो ओब्लीक हो गया। फिर इस तरह से इसके इर्द गिर्द इफेक्ट्स ऑफ गन पाउडर के इफेक्ट्स भी देख सकते हैं, ज़्यादा शुरू में और कम जो है ना दूसरी तरफ है। ये सारा कुछ देखा जा सकता है कि अगर एंट्री बोन डिफरेंट किस्म का बन रहा है तो उससे हमें डायरेक्शन ऑफ फायर की इंडिकेशन मिल रही है, ठीक है ना। स्केचेस शोइंग एब्रेशन पाउडर इन द एयर and the powder distribution, tattoo marks, a particular hit above in the B, and an oblique hit is shown in the second picture, but it's wider on one side in an oblique hit, and the wider side indicates the direction from which the bullet entered, and it thus helps determine the direction of fire. अब वो जो बात जो कि हमने शुरू में डिस्कस की थी कि किस तरह से हम एंट्री बोन और ट्रैक ऑफ बोन और एग्जिट बोन्स को एक लाइन से मिलाएंगे और वो लाइन बेसिकली डायरेक्शन को बताएगी, उसको हम यहाँ पे दोबारा देख लेते हैं कि बेसिकली क्या होता है कि अ लाइन जॉइनिंग द एंट्री बोन, track of the bone and exit bone will indicate the direction and angle of fire. In this picture, direction of fire is from right to left side, obliquely from upward to downward. अब ये देखा कि आपने एक ये वाला बोन है, ये एंट्री बोन है ए, उसके बाद 1 2 3, ये 3 क्या है, एग्जिट बोन है। एक एंट्री बोन हुआ, उससे मल्टीपल एग्जिट बोन हुए, उसमें हो सकता है कि बोन के डिफरेंट फ्रैगमेंट्स वो जाके उन्होंने एग्जिट बोन्स बनाए अलग अलग, या फिर बुलेट जो है लॉस्ट कर गई, या बुलेट टुकड़े टुकड़े और उनके डिफरेंट डिफरेंट पीसेस ऑफ द बुलेट
बिकम सेकेंडरी मिसाइल्स, उनकी वजह से 1 2 3 एग्जिट वोन्स मिले। तो ये लाइन ड्रॉ की हमने, ये ट्रैक ऑफ वोन, फिर उसके बाद एक एग्जिट वोन, 2 एग्जिट वोन, 3 एग्जिट वोन्स को मिलाई, तो ये डायरेक्शन बता रही कि ऊपर से फायर हुआ है, ठीक है, नीचे की तरफ निकला है। फिर उसके बाद डायरेक्शन क्या थी, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, राइट साइड से लेफ्ट की तरफ। तो ये सारा वो टर्मिनल ब्लास्टिक्स है, डायरेक्शन ऑफ फायर आप इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। सो द एग्जामिनेशन ऑफ फाइंडिंग ऑन द क्लॉथ डायरेक्शन ऑफ फायर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखती है। जैसे मैंने पहले बताया कि बॉडी के ऊपर क्लॉथ्स हैं, तो पहले बॉडी के क्लॉथ्स के ऊपर इफेक्ट आएंगे शॉर्ट चार्ज के या फायर के, जो भी फायर होता है। तो इसलिए बॉडी की क्लॉथ्स के ऊपर से फाइंडिंग्स को आपने लेना है। फिर उसके बाद एग्जामिनेशन ऑफ एंट्री बोन, कि बेसिकली आप क्लॉथ्स के बाद जो बेसिकली एंट्री बोन एग्जैक्टली जो बना है, उसका होल जो बना है वो कपड़ों के साथ या क्लॉथ्स के साथ कोरिस्पॉन्ड कर रहा है या नहीं कर रहा, उसको भी एनालिसिस किया जाता है। फिर एनालिसिस ऑफ फाइंडिंग अराउंड द एंट्री बोन के इर्द गिर्द और भी आपको बहुत सारी फाइंडिंग्स मिल सकती हैं। टैटूइंग मिल सकती है, ब्लैकिंग मिल सकती है, चारिंग मिल सकती है, और उससे रेंज ऑफ फायर भी पता लग सकता है, ये भी देखना है। तो विल डील द अबाउट टॉपिक्स जॉइंटली ऑन नेक्स्ट पेजेस। नेक्स्ट पेजेस में हम इनको देखेंगे सारे टॉपिक्स को। डायरेक्शन ऑफ फायर को हम देख रहे हैं, उसमें इन केस ऑफ क्लोज रेंज फायर, अगर रेंज थोड़ी है उसमें क्या होगा, इफ फायर इज राइट एंगल टू द बॉडी सरफेस एंड क्लॉथ्स, अगर बिल्कुल राइट एंगल है, यानी कि 90 का एंगल है फायर के दरमियान और बॉडी उसके राइट एंगल जाके हिट कर रही है, फायर जो है ना बॉडी के राइट एंगल जाके हिट कर रहा है, तो गन पाउडर इफेक्ट सर्कुलर होंगे, जैसे कि मैंने पिछली पिक्चर के अंदर आपको दिखाया था कि वो सर्कुलर इन शेप होंगे। देयर इंटेंसिटी इज इक्वल टू द साइड ऑफ द एंट्री बोन, और इसकी इंटेंसिटी इक्वल होगी ऑल अराउंड द एंट्री बोन। और उसके बाद प्रोजेक्टाइल अफेक्ट एंट्री होल एंड कॉलर ऑफ अब्रीजन इन केस ऑफ विल बी सर्कुलर। अब ये पहली सिचुएशन जो मैंने यहाँ पे दिखाई थी वो वाली यहाँ पे दिखाई गई है कि बेसिकली क्या होगा, सर्कुलर होल होगा और उसके अराउंड जो है ना अनबर्न गन पाउडर या टैटूइंग स्टिपिंग जो है वो आपको इक्वली नजर आएगी। यहाँ पे कॉलर ऑफ अब्रीजन भी दिखाया गया है। तो बेसिकली ये सिचुएशन जो यहाँ पे डिस्कस की गई है कि जिसमें राइट एंगल पे फायर आके बॉडी से लग रहा है, फायर इज एट राइट एंगल टू द बॉडी सरफेस, गन पाउडर इफेक्ट्स विल बी सर्कुलर इन शेप, their intensity is equal to the side of the entry hole, projectile effect, entry hole and color of abrasion will be circular. अच्छा, अब क्या हो गया कि अब फायर इज एट एन ओब्लिक एंगल टू द बॉडी सरफेस और क्लोथ्स। अब एंगल बन गया है कुछ, जो फायर हुआ है वो थोड़ा सा ओब्लिकली बॉडी सरफेस पे आके ओब्लिकली लगा है, यानी कि एक एट लेस एंगल देन राइट एंगल आके लगा है। तो गन पाउडर इफेक्ट्स ओब्लिक भी हो सकते हैं, ओवल इन शेप भी हो सकते हैं। देयर इंटेंसिटी इज मोर ऑन द साइड नियरेस्ट टू द पॉइंट ऑफ फायर। अब जिस तरफ से फायर हुआ उस तरफ ज्यादा गन पाउडर के इफेक्ट्स आएंगे, ठीक है। जिस तरफ गन पाउडर के इफेक्ट्स ज्यादा होंगे तो वो डायरेक्शन ऑफ फायर होगी, वहाँ उस साइड से फायर हुआ है। प्रोजेक्टाइल इफेक्ट्स एंट्री होल एंड कॉलर ऑफ अब्रीजन इन केस ऑफ बुलेट विल बी सेमी सर्कुलर और ओब्लीक। जाहिर है अब एंट्री होल जो है वो सर्कुलर नहीं होगा, उसके अंदर ओब्लीक हो जाएगा, सर्कुलर होल सेट या सेमी सर्कुलर हो जाएगा। बर्निंग इन इज ओवल इन शेप, its border and will indicate the point of initial contact of projectile to the body. अब बर्निंग ओवल इन शेप है, तो जहाँ पे ज्यादा बॉर्डर होगा एंड वो इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे सबसे पहले आके लगा है प्रोजेक्टाइल और यहाँ से आगे मूव किया है। फायर एट एन ओब्लिक एंगल द बॉडी सरफेस, उसको हमने यहाँ पे स्टडी किया। गन पाउडर इफेक्ट्स ओब्लिक हो जाएंगे, इंटेंसिटी मोर side nearest to the point of fire, projectile effect entry hole and color of abrasion will be semicircular. If burning is oval in shape, its border and will indicate the point of initial contact. अच्छा, अब क्या हो रहा है, अब सिचुएशन चेंज होती जा रही है। अब राइट एंगल से सम एंगल हुआ, फिर सम एंगल से ऐसा था, बिल्कुल एंगल खत्म हो गया, बिल्कुल फायर इज हॉरिजॉन्टल टू द बॉडी सरफेस। वो सिचुएशन हम देखते हैं तो बिल्कुल बॉडी के पैरेलल आके फायर आके लगा है बॉडी सरफेस के क्लॉथ्स के। तो उस कंडीशन के अंदर क्या सिचुएशन होगी, व्हाट विल बी द सिचुएशन एज द ओब्लिक्विटी ऑफ फायर इज इंक्रीज। जैसे जैसे ओब्लिक होना उसका ज्यादा से ज्यादा हो जाएगा, द गन पाउडर एंड प्रोजेक्टाइल इफेक्ट्स आर एलोंगेटेड, अब एलोंगेट हो जाएगी। तो बॉडी के पैरेलल डायरेक्शन है फायर की, तो इसलिए वो इफेक्ट्स भी एलोंगेटेड यानी कि बॉडी के साथ ज़्यादा देर तक आएंगे।
As the obliquity of the fire is increased, the wound becomes elongated in shape. If the skin is struck horizontally, penetration may fail to occur. अब इसमें ये हो सकता है बॉडी के अंदर पेनिट्रेट ना करे क्योंकि हॉरिजॉन्टल है, इसलिए वो बॉडी के साथ लग के फायर जो है ना आगे चला जाएगा. Only a slight linear furrow of the skin may be produced. बाद से बाद एक छोटी सी लाइन स्किन के ऊपर बन जाएगी, एक छोटा सा डिप्रेशन बन जाएगा स्किन के ऊपर, क्योंकि डायरेक्शन ऑफ फायर क्या है, पैरेलल है. अब आ जाता है, ये तो सब था क्लोज रेंज फायर के अंदर हमने डिफरेंट डायरेक्शंस में देख लिया. तो अब हम देखते हैं कि इन केस ऑफ डिस्टेंट फायर, अगर फायर दूर से किया गया है, गोली दूर से चलाई गई है, तो उस वक्त क्या सिचुएशन होगी. गन पाउडर इफेक्ट्स अराउंड द एंट्री बोन विल बी एब्सेंट. अब जरा दूर से फायर हुआ है तो ऐसा इफेक्ट्स कहीं हवा में रह गए, वहाँ पे आके सिर्फ गोली आके लगी. डिस्टेंट फाइट के डिस्टेंट फायर के अंदर इफेक्ट्स और नेयरिंग इफेक्ट्स जस्ट लाइक टैटूइंग, स्टेपलिंग, ब्लैकनिंग, ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, ये नहीं मिलेंगी आपको. ओनली प्रोजेक्टाइल इफेक्ट विल बी ऑब्जर्व्ड. अब सिर्फ प्रोजेक्टाइल ही मिलेगा आपको. उसमें क्या होगा, प्रोजेक्टाइल का एंट्री होल होगा और कॉलर ऑफ अ रीजन विल बी सीन एज मेंशन्ड अबाउट. केस ऑफ बुलेट, अब बुलेट आगे सिर्फ लग रही है तो बुलेट के साथ कॉलर ऑफ अब्रीशन होगा. जैसे ही वो एंटर होगी बुलेट सर्कुलर मूवमेंट करती हुई या राउंड मूवमेंट करती हुई बॉडी के अंदर एंटर होगी, उसके अंदर आएंगे कॉलर. इर्द गिर्द एंट्री बोन के आपको कॉलर ऑफ अब्रीशन मिल सकता है या ग्रीस या डेड कॉलर मिल सकता है और एंट्री होल, ये सिर्फ मिलेंगे. दूर का फायर है इसलिए बाकी इफेक्ट्स नहीं मिलेंगे, सिर्फ बुलेट के इफेक्ट्स मिलेंगे. और इसके बाद डायरेक्शन ऑफ फायर व्हेन अ प्रोजेक्टाइल ट्रेवल्स द कवर स्कल. अगर जो स्कल को आगे गोली लग रही है और स्कल के अंदर से गुजर के एग्जिट कर रही है, तो उसके इन दैट सिचुएशन प्रिवेलिंग फिनोमेना, मैंने पहले बताया कि प्रिवेलिंग फिनोमेना क्या है कि जिस तरह से एक साइड से फायर आके लग रहा है, वो एक डिप्लॉइक बोन को साथ फायर आके लग रहा है. तो डिप्लॉइक बोन पहले क्या करेगी, जो आउटर टेबल है उसके अंदर एंट्री होल बनेगा, आउटर टेबल के अंदर एंट्री होल बनेगा और फिर वो जो है ट्रैक ऑफ वूंड बनेगा बिटवीन टू टेबल्स और डिप्लॉइड बोन में, आउटर टेबल और इनर टेबल के दरमियान, और फिर इनर टेबल से अंदर की तरफ चला जाएगा. तो इनर टेबल है वो लीस्ट सपोर्टेड है फ्रॉम इनसाइड बिकॉज सॉफ्ट टिश्यू है उसके बाद. सो एंट्री होल जो फर्स्ट टेबल के ऊपर राउंड होगा वाइल और छोटा होगा, जबकि जो इनर टेबल है उसका एंट्री होल बड़ा होगा और ज़्यादा बड़ा होल बन जाएगा. इस तरह से एक ट्रैक बन जाएगा. तो एंगल स्ट्रक इज फाउंड फ्रॉम द एंट्री बोन is found from the way the track has opened. फिर आपने ट्रैक को ओपन करना, उससे आपने पता लग सकता है कि डायरेक्शन ऑफ फायर क्या थी. And entry bullet hole prevails inward and therefore the entrance on the outer table is usually clean cut and the entrance on the inner table is larger than on the outer surface. An exit hole on the skull is beveled outwards. It is larger on the inner side surface of the bone. अब यहाँ पे डायनामिक्स थोड़ी सी ऑपोजिट हो जाएगी एंट्री बोन की और एग्जिट बोन की. दोनों पे बेलिंग फिनोमेना हो रहा है, लेकिन उसमें क्या हो रहा है कि जब एंटर हो रहा है बॉडी के अंदर तो उसको स्मॉल होल है और अंदर वाले टेबल का बड़ा होल है, जबकि जब निकल रही है गोली स्कल से तो उसमें क्या होगा कि इनर वाला होल जो है वो छोटा हो जाएगा और बाहर वाला बड़ा हो जाएगा. इस तरह से वो फिर बेलिंग फिनोमेना वहाँ पे भी आपको ऑपोजिट फॉर्म में नजर आ जाएगा. तो डायरेक्शन ऑफ फायर स्कल के अंदर बेलिंग फिनोमेना शो करते हुए नजर आएगी आपको. अनयूजुअल सिचुएशन को डिस्कस कर लेते हैं कि जिसमें नॉर्मल बुलेट्स जिस तरह से बिहेव करते हैं उस तरह से बिहेव नहीं होता. स्मॉल बुलेट स्ट्राइकिंग द स्कल at an angle may be deflected in a such a way that it may produce continuous wound track under the scalp without penetrating the skull. अब स्कल राउंड है तो इसमें क्या होता है कि अगर सम डायरेक्शन इस तरह से फायर की कि एट एन एंगल सम एंगल राइट एंगल नहीं है, सम एंगल आके लगता है, तो ये भी हो सकता है कि वो सिर्फ स्कैल्प को या फिर स्किन को टच करके और बोन के साथ डिफ्लेक्ट होके आगे जा सकता है. तो बोन ट्रैक अंडर द स्कैल्प आपको जस्ट मिलेगा और स्कल के अंदर एंट्री ऑफ बुलेट नहीं होगी. इन दैट केस ये एक अनयूजुअल सिचुएशन हो सकती है. और फिर एक और अनयूजुअल सिचुएशन क्या हो सकती है, in the same manner a bullet striking the rib at an angle sometimes passes under the skin and partly encircles the chest without penetrating the pleural cavity.
इंजरीज, रेड होल इंजरी। अब इसमें क्या हो रहा है कि बेसिकली जब आके लग रहा है बुलेट रिब के साथ, रिब के एंगल के पास, या सब एंगल कुछ थोड़े से एंगल के आके लग रहा है, राइट एंगल नहीं है, तो अंडर द स्किन चला जाता है और फिर स्किन के साथ प्लूरा से पहले पहले वो जो कैविटी है वहाँ पे वो पड़ा रहता है बुलेट। तो इस तरह से एक क्रैक हो, जिस तरह से एक चूहे ने दिल बना दिया, उस तरह से पिल्सा बन जाता है, लेकिन वो प्लूरा को डैमेज नहीं करता, चेस्ट में ही रहता है, रिब्स के नीचे रहता है और प्लूरा से ऊपर रहता है बुलेट। इसके अलावा और अनयूजुअल सिचुएशन क्या हो सकती है कि मल्टीपल एग्जिट पर एंट्रेंस हो सकती है, कि एक एंट्री वोन तो एक है लेकिन उसके आगे एग्जिट वोन बहुत सारे बन रहे हैं। ये किस कंडीशन में हो सकता है? फ्रेगमेंटेशन ऑफ बुलेट में हो सकता है, फ्रेगमेंटेशन ऑफ बोन में हो सकता है, टू बुलेट शॉट्स फायर्ड एट द सेम पॉइंट हो सकता है, कि कई दफा दो बुलेट्स एक ही वक्त में फायर किए गए हों। मल्टीपल एंट्री वोन्स पर शॉट्स भी हो सकते हैं, जस्ट लाइक टैंडम बुलेट। टैंडम बुलेट क्या था, मैंने बताया था, एक बुलेट फायर किया लेकिन गोली स्टक कर गई उसके अंदर, बैरल के अंदर, तो दूसरा फायर किया तो दोनों गोलियां निकल गई एक साथ, इसे हम कहते हैं टैंडम बुलेट्स। तो मल्टीपल एंट्री मोड पर शॉट हो सकता है टैंडम बुलेट के सिचुएशन के अंदर। रिलेटिव द पोजीशन ऑफ द विक्टिम भी हो सकता है। फिर उसके बाद टैंडम बुलेट्स क्या होते हैं उसके बारे में थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, आप सिचुएशन बना सकती है। एम्बुलाइज्ड बुलेट्स क्या होती हैं कि जब अगर सर्कुलेशन में चली जाती हैं बुलेट्स तो वो सर्कुलेशन का पार्ट बन जाती है, हाइपर कंफ्यूजन है। एम्बुलाइज्ड बुलेट का यूनिफॉर्म देखिए, स्वॉलोड बुलेट्स भी हो सकती है कि अगर बुलेट फायर की गया लेकिन वो बॉडी से निकली नहीं है और जाके डाइजेस्टिव ट्रैक का हिस्सा बन गई है और या तो डेफिकेशन के जरिए आगे रिलीज होती है, या फिर उसकी पेरिस्टालसिस की वजह से मूवमेंट होने की वजह से वो डिफरेंट प्लेस पे चली गई। रिक्वेशन ऑफ बुलेट्स की ऑलरेडी हम देख चुके हैं कि बुलेट एक दूसरे से टकरा के फिर उसके बाद अपना पाथवे चेंज करेंगे और डिफरेंट किस्म का एंट्री मोड बना सकती है। तो टैंडम बुलेट्स क्या है, यहाँ पे दोबारा बता देता हूँ। बुलेट्स रिमेनिंग इन द बैरल ड्यू टू द डिफेक्ट इन वेपन और ड्यू टू faulty ammunition. Now, if trigger is pulled, the bullet are ejected one before the other and are known as tandem bullet. एक गोली चलाई है वो फंसती है, दूसरी गोली चलाई तो दोनों निकल गई हैं, ये टैंडम बुलेट है। Embolized bullet already मैं बता चुका हूँ, when the blood gains access to the blood circulation and get carried to the distant location in the body, this is called bullet embolization. अब सर्कुलेशन का पार्ट बन गया बुलेट और एक जगह से दूसरी जगह चली गई है, ये एम्बुलाइज्ड बुलेट है। swallowed bullet क्या है? Bullet that enters the GIT at some point may be carried away by peristalsis. Such bullet, if not passed away by rectum, may be found away from one point of entry is caused as a swallowed bullet. अब बुलेट swallow होगी वो पेरिस्टालसिस के जरिए मूव कर गई अपनी जगह से दूसरी जगह डेफिकेशन पे निकल गई, ये भी सिचुएशन हो सकती है। तो इसी तरह से और क्या सिचुएशन हो सकती है हमारे पास? रिकोशिएटेड बुलेट्स, bullet which deviate from its course by striking with an intermediate object, it leads to its deformity, loss of stability and loss of velocity. अब बुलेट एक दूसरे से साथ टकरा गई और फिर बुलेट जाके डिफरेंट तरीके से जाके टारगेट पे लगती हैं, जिसकी वजह से गटर वूंड भी बन सकता है, की होल एंट्री वूंड भी बन सकता है, बुलेट में समरसॉल्ट मौत में अनप्रेडिक्टेबल भी हो सकता है। इस तरह से कंसील्ड गन शॉट वुंड्स भी हो सकते हैं कि जिसमें आपको एंट्री वुंड और एग्जिट वुंड ढूंढना मुश्किल हो सकता है। वो क्या सिचुएशंस हो सकती हैं? एरिया कवर्ड बाय हैवी क्लॉट, अगर बहुत ज़्यादा क्लॉट्स बन गया बॉडी के ऊपर तो जिसकी वजह से एंट्री वुंड नजर ही नहीं आ रहा है, एग्जिट वुंड नजर नहीं आता। वुंड ऑन हेड हैविंग थिक हेयर, अगर सर पे गोली लगी है और सर पे बहुत ज़्यादा थिक किस्म के हेयर्स हैं तो उस सिचुएशन में भी कई दफा एंट्री वुंड या एग्जिट वुंड ढूंढना मुश्किल हो जाता, नहीं मिलता। वुंड इन द आई एयर एक्सिला, क्योंकि ये हिडन प्लेसेस है, यहाँ पे अगर कोई बुलेट आके स्टे कर गई या लगी है तो उनका एंट्री वुंड और एग्जिट वुंड ढूंढना भी बहुत मुश्किल होता है। वुंड इन बॉडी ऑरिफिसेस, अगर किसी बॉडी ऑरिफिस में एनएस में चली गई है, माउथ में, नोज में, तो उसमें भी ढूंढना माउथ में मुश्किल हो जाता है। ये कंसील्ड प्लेसेस ऑफ गनशॉट वुंड्स हो सकती हैं। Dum-dum bullets क्या? Early non-jected bullet or partially jected bullet, they may be expand or flatten on impact, thus increasing the energy dissipation and tissue destruction. It was used in assassination of attempted on the President Reagan of the America. ये non-jected bullet हो सकती हैं और ये expand कर सकती हैं, explode कर सकती हैं, एनर्जी ज़्यादा dissipate कर सकती हैं जब उनको टच किया जाए। A wound caused in appear as a laceration, अब हो सकता है कि किसी पॉइंटेड ऑब्जेक्ट से फायर आर्म इंजरी है लेकिन ऐसे लग रहा है कि जैसे लेसरेशन वुंड है कि किसी पॉइंटेड ऑब्जेक्ट से किया गया है, तो उस ये सिचुएशन हो सकती है। सर्कमस्टेंसेस से की जा सकती है सिचुएशन के अंदर टू डिसाइड
एंट्री वोन ये फायरआर्म है, या फिर डेसिनेटेड वोन रेडियोलॉजिकल चीज़ें हो सकती हैं, रेडियोलॉजिकल ट्रेसिंग ऑफ द प्रोजेक्टाइल देखी जा सकती है, स्कोरिंग द ट्रैक्स इनसाइड द बॉडी, extent of tissue damage or on dissection, detection and recovery of the bullet or pellets from the body। ये सारी चीजें देखनी होती हैं सिचुएशन के अंदर, ये डिसाइड करने के लिए जैसे वुंड है या फायर वुंड है। कट ऑफ क्लॉथिंग इन इंटरप्रेटिंग द वुंड इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मॉडिफाई द appearance of the injury wound, check corresponding hole to see the print on cloths in close range, fibers of the clothing carried by the shot lost within the skin। अब ये सारी चीजें हैं कि क्लॉथ्स का जो कई दफा हिस्सा जो है ना एंट्री वोन में चला जाता है, उनको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि कोरस्पॉन्ड कर रही है नहीं कर रहे, इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज का लेक्चर इसके बारे में था। तो आज हमने बेसिकली हमने देखा कि डिफरेंट अबनॉर्मल सिचुएशंस क्या हो सकती है फायर आर्म, जिसमें डिफरेंट किस्म के एंट्री वोन मिल सकते हैं, डिफरेंट किस्म के एग्जिट वोन मिल सकते हैं। हमने जिस सिचुएशन को देखा, फिर उसके बाद हमने देखा कि जो एग्जिट वोन है या एंट्री वोन है, उसमें अगर क्लोज फायर हो या डिस्टेंट फायर हो तो उस वक्त किस किस्म के एंट्री वोन होंगे, किस किस्म के एग्जिट वोन होंगे। और इस तरह से हमने देखा कि हॉरिजॉन्टल फायर जैसे होगा तो लीक हो जाएगा एंट्री वोन, और इसी तरह से अगर राइट एंगल होगा तो सर्कुलर होगा। इफेक्ट्स को हमने इस तरह से स्टडी किया। डायरेक्शन ऑफ फायर को हमने स्टडी किया कि किस तरह से डायरेक्शन ऑफ फायर को हम कैलकुलेट कर सकते हैं। फिर सुइसिडल और होमिसिडल किस तरह से डिसाइड कर सकते हैं। यॉनिंग और टम्बलिंग ऑफ बुलेट्स को देखा, और एग्जिट वोन देखा, और कौन कौन से फैक्टर उनको मॉडिफाई कर रहे हैं। ये सारा चीज़ें आज के लेक्चर में हमने स्टडी की। अब मेरी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि मैं चेक भी करूँगा कि आप ये जितने भी लेक्चर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ उसके साथ साथ ये लेक्चर मैं यूट्यूब पे डाल रहा हूँ। तो तमाम क्लास 30 की उनको चाहिए कि वो यूट्यूब पे डॉक्टर नादर अली के नाम से मेरा चैनल है, यूट्यूब चैनल आप सर्च कर लें तो आपको मिल जाएगा। तो मेरे चैनल को सर्च करके सब लोगों ने सब्सक्राइब करना है। मैं सब लोगों को चेक करूँगा कि ये सब्सक्राइब हुआ या नहीं हुआ। सीआर को भी मैं जीआर को भी इनके वो लिंक्स भेज दूँगा, और सीआर जीआर इंश्योर करेंगे कि सब लोग वहाँ से सब्सक्राइब करें मुझे, और इन वीडियोज़ को भी देखें। आपके पास लेक्चर फॉर्म के अंदर सारा रिकॉर्डेड वहाँ पे यूट्यूब के ऊपर आपको मिल जाएगा। जितनी ज़्यादा सब्सक्रिप्शन होगी उतनी ज़्यादा बेनिफिट होगा, हमारा चैनल उतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, उतने ज़्यादा बेहतर तरीके से हम अपने लेक्चर्स को वहाँ पे कर सकेंगे। ठीक है, तो सीआर और जीआर इंश्योर कराएं कि जितने भी हमारी क्लास के लोग हैं वो सब लोग सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को। डॉक्टर नादर अली के नाम से यूट्यूब चैनल है, उस चैनल को सब लोग सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर लिसनिंग मी। Hopefully, inshallah, we'll discuss another topic in the next lectures। Firearm injuries हमारा complete हो चुका है, तो now I am going to thank you for attending me। और CRGR attendance compile कर लें और मुझे attendance भेज दें। Thank you।